ये अब आज आपको मेरी सुनाई पड़ रही। मैं डॉक्टर ज्योति। अब हम मेरे सामने एक पेशेंट बैठे हैं, उनका इंटरव्यू रिकॉर्ड कर रही हूँ। वो खुद बताएंगे कि उनको क्या तकलीफ थी और किस तरह आयुर्वेदिक मेडिसिन और पंचकर्म से उनको फ़ायदा हुआ। नमस्ते सर। नमस्कार मैम। हाँ, ये कुछ पेशेंट कुछ बताए, उसके पहले मैं थोड़ी सी हिस्ट्री बताना चाहता हूँ बताइए। कि इनको शुरू में हाथ में नमनेश आती थी, थोड़ी झंझनाहट आती थी। एक्चुअली हम छोटे से शहर से आए हैं, बैतूल से। तो वहाँ पर क्या है कि नस नाड़ी वाले कोई डॉक्टर्स नहीं हैं। तो वहाँ पर क्या है, एक डॉक्टर आते थे पहले, मकरंद हिरवे साहब। जी। तो हिरवे साहब आते थे, तो उनसे क्या है कि कुछ दवाई वो भोपाल से आते थे और हफ्ते में 2 दिन आते थे। महीने में एक बार, हफ्ते में 2 दिन, 2 दिन का प्रोग्राम रहता था उनका। तो उनने कुछ मेडिसिन दी, तो 8-15 दिन आराम रहा। उसके बाद में फिर जो है जैसे कि वैसी पोजीशन हो गई। उसके बाद बहुत ही दुर्भाग्य से क्या हुआ कि उनका सुना है हमने कि एक्सीडेंट हो गया और वो अब नहीं आ पा रहे। उसके बाद अनायास हम नागपुर में एक मैरिज एनिवर्सरी में गए थे। तो इनके हाथों में बहुत नमनेस रहती थी, यहाँ तक कि कोई भी सामान नहीं उठा पाती थी। और ये खास करके ठंड के सीजन में बढ़ जाती है बढ़ समस्या। जाता था। तो वहाँ गए तो हमने कहा यहाँ नागपुर के है कि एक माना जाना शहर है, यहाँ किसी को दिखा देते हैं। तो वहाँ पर क्या है कि एक न्यूरो फिजिशियन डॉक्टर, आपको उनका सरनेम तो याद नहीं, पर वो कोई प्रसिद्ध बात नहीं, न्यूरो चलेगा। सर्जन है। तो उनको दिखाया था, तो उनने MRI करवाई थी वहाँ पर। जी। MRI कराई थी, तो ये जो वर्टिब्रा जो है, सेरेब्रल हाँ, सर्वाइकल वर्टिब्रा में। सर्वाइकल वर्टिब्रा, तो उसमें उनने गैप बताया था जी। और ऑपरेशन का बताया था हम्म। कि आप ऑपरेशन बिल्कुल करा डालो। हम्म। हम तैयारी से नहीं गए थे, हम वापस घर में गए। तो इनके ब्रदर भी क्या है, ABM से मेरे मैसेज किए, तो बोले ऑपरेट तो अभी बिल्कुल मत करवाओ। जी। अपन क्या है कि दूसरा कोई ट्रीटमेंट देखते हैं, क्योंकि जो फिजिशियन होता है वो फिजिशियन मेडिसिन पे फोकस करते हैं। वो सर्जरी पे, यानी जो सर्जन होगा वो सर्जरी पे फोकस करेंगे। तो उनको वहाँ पर क्या है, कुछ एक आयुर्वेदिक डॉक्टर से मिलाया था, कुछ दवाई गोली ली थी, तो आराम हो गया था। जी। फिर भी क्या है कि उनकी ठंड का समय जैसे ही चालू हुआ कि उनके हाथ में नमनेस और दिक्कत चालू हो जाती थी। तो मेरा बेटा भी क्या है कि यहाँ पे मैम के पास में क्या है कि थोड़ा सा क्या है, उसका गर्दन में प्रॉब्लम है और स्लीप एपनिया टाइप का है उसको। तो उसने बताया कि अपन मैडम को दिखाते हैं एक बार, और थोड़ा सा क्या है कि फिजिकल एक्सरसाइज करवा लेते हैं। नस नाड़ी यदि कहीं दब रही होगी या दबी होगी, वो उनके पास ठीक हो जाएगी। इस तो हम इस प्रकार है अभी। बाकी का जो है कि अच्छा, अब आप बताइए, जब आप आए थे 6 दिन पहले यहाँ पे, तब आपको क्या क्या दिक्कत हो रही थी? गर्दन में दर्द था, हाथ में झुनझुनी आ रही थी और पीठ में भी दर्द था। जी। तो ये समस्याएं आपको लंबे ऑलमोस्ट 2 साल से 2 था। साल करीब हो गए। तो अभी 6 दिन में 6 दिन का ट्रीटमेंट हमने आपको दिया था। जी, तो अभी आपको कैसा लग रहा है? अभी तो काफ़ी आराम है। अभी दर्द है? दर्द कम है, बहुत कम है अभी। झुंझुनाहट? झुनझुनाहट भी कम है। ठीक है। अभी मूवमेंट्स करके दिखाइए, कोई दर्द? अभी तो नहीं है दर्द। कोई दर्द नहीं है। पहले से कितने % आपको अच्छा लग रहा है इन 6 दिनों में? मुझे 60% 60% तक आराम लग रहा है, जबकि कोई भी आपको दर्द की कोई गोली अभी आपने नहीं ली है ना? यहाँ से कोई दर्द की क्या चिकित्सा करी गई आपकी पंचकर्म की, बताएंगे थोड़ा हमारे दर्शकों को? बस्ती करवाई बस्ती करी थी आपकी? और पोटली करवाई जी। स्टीम ली। ये सारी चीज़ें करी गई हैं। जी, और अभी आपको नस वगैरह और दवाइयाँ घर पे दी दी गई हैं।
तो मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि क्या आप पंचकर्म या आयुर्वेद लोगों को लेना चाहिए, ये रिकमेंड लेना करेंगी? चाहिए क्योंकि जी। क्या आपके हिसाब से 2 साल से आप जो समस्या से थे, 6 दिन में आराम हुआ है, जबकि हमने अभी 2 दिन की थेरेपी और नहीं कर नहीं पाई कर है। पाई। तो क्या मतलब आयुर्वेद के पास लोगों को फर्स्ट चॉइस में आना चाहिए कि सेकंड चॉइस में आना नहीं, चाहिए? मेरा मत तो यह है कि फर्स्ट चॉइस फर्स्ट में चॉइस में ही आना आना चाहिए। चाहिए, क्योंकि सर जी मेरे जो इनके जो ब्रदर है बड़े वाले, हम्म, उनने कहा था कि यदि इनकी सर्जरी करवाते हैं तो वो जो जो इनकी जो स्पाइनल कार्ड है हम्म, वहाँ से यदि वो कुछ डिस्टरबेंस हो करते गया। हैं या चीरा फाड़ी करते हैं तो वो जगह फिक्स हो जाएगी। जी, ऐसा ही होता है। जी, तो वो जो गर्दन का जो मूवमेंट है वो ख़त्म हो जाएगा। बिल्कुल। देखिए 6 दिनों में आपको काफ़ी आराम रहा है, जैसा कि जी। आपने खुद बताया। अब यहाँ से आपको एक्सरसाइज बताए गए हैं, है ना? दवाइयाँ हाँ, बताई गई हैं। दवाई आगे की बस्ती चिकित्सा जो आपको खुद घर पे लेनी है, लेनी वो लेंगे। फिर उसके बाद जब आप दिवाली पे यहाँ पे आओगे तो फिर आगे का आपका प्रोग्नोसिस क्या है, वो हम इसी वीडियो में आगे रिकॉर्ड करेंगे। ठीक है? ओके, नमस्ते, नमस्ते। धन्यवाद। थैंक यू मैम।